बिहार राज्यातील महाबोधी महाविहार बुद्ध गया हे बौद्धांच्या ताब्यात द्यावं या मागणीसाठी देशभर धरणे आंदोलन ब्राह्मणी व्यवस्थापनातून महाबोधी महाविहार मुक्त व्हावं व ते बौद्ध धर्मियांच्या संख्येनं उपोषणास बसलेले आहेत उपोषणाची लाट संपूर्ण जगभर पसरलेली असून छत्रपती संभाजीनगर शहरामध्ये सुद्धा बुद्ध गया मुक्ती आंदोलनाला पाठिंबा म्हणून बौद्ध भिक्खू व अनुयायी यांनी भव्य धरण आंदोलन केली आहे है। ने एडियन बोलता ना व्यक्त आज औरंगाबाद शहर में जो छत्रपति संभाजी नगर शहर कहा जाता है इस शहर में ऑल इंडिया भिक्षु संघ के माध्यम से ये धरना आंदोलन किया जा रहा है इस धरना आंदोलन का हमारा मुख्य विषय जो आया है बिहार स्थित जो बुद्ध गया में हमारा मेन टेम्पल है बुद्ध गया में बिहार है वो बिहार तथागत भगवान बुद्ध का पवित्र स्थान है यहाँ बोधि वृक्ष है ये बुद्ध विहार जब अंग्रेजों का राज था उस समय लॉर्ड कनिंगम जो इंग्लिश अधिकारी थे उन्होंने इसका संशोधन किया वहाँ बुद्ध की मूर्ति मिली और इंग्रज गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया कि ये बुद्ध विहार है और उस उस समय रिपोर्ट इंग्लैंड में गया वहाँ से उसको बुद्ध विहार बोल के उन्होंने स्थापित किया जब भारत हमारा स्वतंत्र हो गया उसके बाद जितने भी भारत में विहार है मंदिर है मंदिर में हिंदू पुजारियों ने कब्जा करके उसको हटा के बुद्ध को हटा के हिंदू मंदिर बनाया गया है इस प्रकार का प्रयास बुद्ध गया में भी होने जा रहा था मैं जब 75 में गया तो उस समय बुद्ध की मूर्ति के सामने महादेव की पिंड रखी थी हम देखा कि यह पिंड कैसी यहाँ पे तो उसके बाद हमारे बनते लोगों ने उसको हटाया महादेव की पिंड हटाया वहाँ से उसके भी पहले 1800 सौ में हमारे जब महानागरिक धर्मपाल लंका से आए वो लंका से आके उन्होंने बड़ा संघर्ष किया और बुद्ध गया मुक्ति का आंदोलन पहले शुरू किया उसके बाद सुरेश से हमारे जो बंते जी हैं नागपुर के उसका अभी नब्बे सौ साल उम्र हो गई उनकी उन्होंने भी आंदोलन चलाया अभी ये तीसरा टप्पा में आंदोलन विक्षित संघ बुद्ध गया में कर रहा है ये बुद्ध गया में जो टेम्पल एक्ट है पहली बात तो हम टेम्पल नहीं मानते हमारे बुद्ध विहार कहते हैं टेम्पल नहीं मानते एक दूसरी बात है वहाँ जो चार लोग हिंदू के हैं जो बौद्ध नहीं है उनका कब्जा है वो कब्जा हटाया जाए और जो डीएम है कलेक्टर है वो कलेक्टर उसका चेयरमैन तो कलेक्टर चेयरमैन रहे उसके बारे में हमारी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जो नौ लोग हैं आठ लोग हैं वो सभी के सभी बौद्ध भिक्षु उसके मैनेजमेंट में होने चाहिए अरे सुचारू रूप से इतना पैसा आता है सोना आता है वहाँ चीवर आता है राशन आता है बहुत सारी सामग्री वहाँ आती है तो यह सब हिंदू पंडित घर लेके जाते हैं उसका कोई डेवलपमेंट नहीं अभी तक जैसा आप देखते होंगे कि बालाजी है का शाही बाबा है और भी बड़े बड़े उन्होंने अपने संस्था की ओर से स्कूल चलाए मेडिकल कॉलेज चलाए इंजीनियरिंग कॉलेज चलाए इतने उन्होंने डेवलप किया लेकिन ये मैनेजमेंट कमेटी में अभी तक बिहार छोड़ के कुछ भी मैंने डेवलप नहीं किया इतना पैसा आता है तो डेवलप होना चाहिए था ना स्कूल कॉलेज निकलना चाहिए थी मेडिकल इंजीनियरिंग कॉलेज बच्चों के लिए बिहार तो गरीब समझता है तो वो उसी के लिए बिहार में जो गुंडागर्दी चलती है बिहार में लाठी का नहीं गोली का, का काम चलता है वो गोली और लाठी के बल पे अभी तक मंदिर का ब्राह्मणों के हाथ में लेकिन आगे अभी हम बौद्ध समाज लोग संगठित होते जा रहे हैं अभी बंदूक लाठी काम नहीं चलेगा हम बुद्ध विहार को मुक्त करके रहेंगे लगाएंगे ये हमारा आगे का धोरण है महाबुद्धि महाविहार बुद्ध गया यह तथागत भगवान गौतम बुद्ध या ज्ञान प्राप्ति है त्यामुळे ते जगातील बौद्धांचे अतिशय पूजनीय व आस्थेचं असं श्रद्धास्थान आहे हे बौद्धांचं श्रद्धास्थान आहे परंतु या ठिकाणावरती ब्राह्मण महंतांनी कब्जा केलेला आहे की ज्यांचा त्या स्थळाशी काहीही संबंध नाही प्रत्येक धर्मीयांचे त्यांचे त्यांचे, त्यांचे श्रद्धास्थान त्याच धर्मीयांच्या त्या धर्मगुरूंच्या ताब्यामध्ये आहे परंतु बौद्धांचंही श्रद्धास्थान हे बौद्ध धर्मगुरूंच्या अथवा बौद्ध अनुयांच्या ताब्यात नसल्यामुळे संपूर्ण जगभरामध्ये संतापाठी लाट निर्माण झालेली असून त्याविरोधात या ब्राह्मणी व्यवस्थेपासून हे महाबोधी महाविहार मुक्त करण्यासाठी आज आम्ही या ठिकाणी हजारोंच्या संख्येने भिक्खू संघाच्या समवेत भिक्खमी संघाच्या समवेत त्याचबरोबर उपासक व उपासिका यांच्या समवेत या ठिकाणी विभागीय आयुक्त कार्यालय छत्रपती संभाजीनगर येथे आंदोलन करीत आपलं नाव माझं नाव म्हणते डॉक्टर चंद्रबोधी बिहार राज्यामध्ये जिथे बौद्धगया इथे महाबोधी महाविहार जे आमच्या मनोमहादे यांच्या ताब्यात आहे त्या ताब्यातून बुद्धिस्ट मोमच्या हातात येण्यासाठी तिथे आमचे पूज्य भंतेजी भिक्खू भिक्खू संघ उपासक संघ मागील पंधरा दिवसापासून उपोषणाला बसलेले आहेत त्या उपोषणाला पाठबळ देण्यासाठी त्यांचं समर्थन करण्यासाठी त्यांच्या मान्य मान्य होण्यासाठी आम्ही इथे महाराष्ट्रामध्ये छत्रपती संभाजीनगर इथे आम्ही पूर्ण प पूज्य विकू दिकु संघ विकुली संघ उपासक उपासक संघ हे आम्ही इथे एक दिवसाच्या धरणं आंदोलन देऊ आपल्याला माहीत आहे त्या जागी आमचे तथागतांना ज्ञानप्राप्ती झालेली आहे आणि त्या ज्ञानप्राप्ती असल्यामुळे आमच्या बुद्धिस्ट समाजांना एक श्राद्धस्थान आहे एक प्रेरणास्थान आहे हे प्रेरणास्थान श्राद्धस्थान आमच्या हातात यावं आणि बुद्ध समाजाप्रमाणे तिथे रिव्हिजाप्रमाणे तिथे वंदना हो यासाठी आम्ही आज इथे धरणं आंदोलन दिलेले आहे मी डॉक्टर प्रमोद दुथडे उपासक

या ठिकाणी आंदोलन आहे संपूर्ण भारत सरकार चालू प्रत्येक गावात प्रत्येक जिल्ह्यातलं जसं महाराष्ट्रात नाही त्या आंदोलनासाठी सगळे लोक पुढे येत आहेत कशा

सबस्क्राईब करायला विसरू नका